हेलो माय डियर ऑल डेक्कन फ्रेंड्स। मेरा नाम डॉक्टर सुनील असोपा है। मैं होम्योपैथिक का डॉक्टर हूँ। मैं श्री गंगानगर में रहता हूँ। हमारे क्लिनिक से बहुत से लोगों की लाइलाज बीमारियाँ ठीक हुई हैं, लेकिन पिछले 4 साल से मैं अपनी खांसी ठीक नहीं कर पाया हूँ। 4 साल पहले मेरे घर में रिनोवेशन का काम शुरू हुआ था। उस समय मज़दूरों के साथ में मुझे धूल मिट्टी में रहना पड़ता था, जिस कारण से मुझे खांसी हो गई। और ये खांसी इतनी बढ़ गई कि मैं किसी से बात करता था तो मुझे खांसी आती थी, किसी पेशेंट से बात करता था तो मुझे खांसी आती थी। उसके लिए मैंने काफ़ी इलाज करवाया, होम्योपैथिक भी ली, एलोपैथिक भी ली, आयुर्वेदिक भी ली और घरेलू नुस्खे भी अपनाए। लेकिन मुझे कुछ दिन ठीक रहता था, लेकिन उसके बाद दोबारा खांसी हो जाती थी। मैं बड़ा परेशान था। इवन टेस्टिंग से भी मैं डरता था कि कहीं टीबी या अस्थमा ना निकल जाए, इसलिए मैंने कभी टेस्टिंग भी नहीं करवाई। घर वाले सभी बोलते टेस्टिंग करवाओ, लेकिन मैंने टेस्टिंग नहीं करवाई। अभी पिछले 1.5 महीने से मैंने डेक्कन हेल्थ केयर ज्वाइन करी है और उसमें मैंने एक दिन पढ़ा कफ एंड कोल्ड प्रोडक्ट के बारे में, तो मैंने सोचा मैं इसके लूँ। तो लेने पर मुझे 3-4 दिन के अंदर ही ऐसा महसूस हुआ कि मेरी खांसी ठीक हो रही है। आज मुझे लेते 10 दिन हो गए हैं और 10 दिन में मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरी खांसी ठीक ही हो गई है। बिल्कुल भी आजकल खांसी नहीं आती। मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो मुझे देखिए खांसी नहीं आ रही है। और थैंक यू डेक्कन फॉर दैट कि इतनी बड़ी तकलीफ़ से मुझे डेक्कन ने निकाला। और थैंक यू टू ऑल माय डेक्कन फ्रेंड्स एंड माय स्पॉन्सर। और डेक्कन का धन्यवाद इसलिए करना चाहूँगा कि अब मुझे एक होम्योपैथिक के साथ में ऑल्टरनेटिव मिल गया है डेक्कन के रूप में, जिससे मैं मरीजों का इलाज और बेहतर तरीके से कर पाऊँगा। थैंक यू डेक्कन एंड थैंक यू माय स्पॉन्सर एंड अबव ऑल थैंक्स टू मिस्टर मिंटो सर, जिन्होंने मानव जाति के कल्याण के लिए इतने अच्छे प्रोडक्ट्स बनाए हैं और मानवता की सेवा कर रहे हैं और हमारे जैसे लोगों को डेक्कन में पार्टनर बना करके और इसमें भागीदार बना रहे हैं लोगों की सेवा करने के लिए। धन्यवाद डेक्कन, बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू।